हाय दोस्तों, स्वागत है इंग्लिश पर। मैं अक्षय और आज हम बात करेंगे कि सी लेटर का साउंड स और क कब होता है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ज़रूर होता है ये, लेकिन हमने इसे सुलझाया है आपके लिए। आसान है, सीखते हैं। देखिए, हमने यहाँ पर सी के बाद सारे वॉल लेटर्स लिखे हैं। ए, ई, आई, ओ, यू एंड सेमी वॉल लेटर वाई। अब जो भी आप ब्लू इंक से लिखे हुए लेटर्स देख रहे हैं यहाँ पर, ए, दैट इज ए, ओ एंड यू, अगर सी के बाद ये लेटर्स आते हैं जो ब्लू इंक से लिखे हुए हैं, ए, ओ एंड यू, तो सी का साउंड क हो जाएगा, राइट। और सी लेटर के बाद अगर ग्रीन इंक से लिखा हुआ जो भी लेटर्स है यहाँ, जैसे ई, आई एंड वाई, आए, तो सी का साउंड एस हो जाएगा। इसे आसानी से समझिए। हमने पहली बात क्या कही, ए, ओ और यू की बात की, लेकिन मैं ऐसे लिखता हूँ, सी के बाद अगर आपको कभी भी ई, आई एंड वाई दिख जाए तो सी का साउंड स होगा, ठीक है। सी का साउंड स होगा यहाँ पर। दैट इज साउंड स अक्षर का जो उच्चारण होता है ये साउंड होगा। अंडरस्टूड। अब दूसरी बात हमने क्या की, इसे भी ध्यान से आप समझें कि सी लेटर के बाद अगर आपको कभी भी लिखा हुआ ए, ओ एंड यू मिले तो यहाँ पर सी लेटर का साउंड क होगा। हिंदी का जो क अक्षर होता है उसी के साउंड के जैसा सी का साउंड होगा। अंडरस्टूड। यानी सी का साउंड कब स होगा और कब क होगा, ये आपने देख लिया। अब इसके एग्जाम्पल्स की तरफ हम बढ़ते हैं। याद रहेगा आई थिंक, सी के बाद जब भी आपको ई, आई, वाई लिखा हुआ मिले तो आप समझ लें कि सी का साउंड स होगा। और सी के बाद अगर लिखा हुआ सेकंड रूल जो मैंने लिखा है ए, ओ, यू मिले तो सी का साउंड क होगा। हम सबका एक एक उदाहरण लेंगे और अच्छे से इसे सीखेंगे। आपको ध्यान रहा, ये हमने साउंड लिखा, दिस इज द साउंड, ओके। हाँ, ये साउंड है, इसे बोलकर ही बताना होगा, ये एस नहीं है, ये ध्यान रखें, ये स है। और ये जो मैं अभी लिख रहा हूँ ये क है, ओके। अब हम इन कुछ एग्जाम्पल्स को देखते हैं। क्वेश्चन लिखा हुआ है, वाई सी इज प्रोनाउंस्ड स एंड ख। तो साउंड सुनाई देने के लिए सी लेटर के बाद लेटर ई होना चाहिए या आई होना चाहिए या वाई होना चाहिए। तो आप देखिए, फर्स्ट एग्जाम्पल है PRINCE। अब इसे प्रिंस पढ़ना चाहिए या प्रिंक पढ़ना चाहिए, मैं जानता हूँ आप जानते हैं। तो रीज़न आपके सामने है, सी के बाद ई है, इसलिए यहाँ पर हम इसे पढ़ते हैं। दैट इज़ वाई प्रिंस इज प्रिंस, ओके। द नेक्स्ट वर्ड इज DANCE। सी के बाद आप देखिए यहाँ ई लेटर है, इसलिए ये डांस है। डांस ये भी बोल सकते हैं, लेकिन डांक या डैंक ये गलत है, राइट। अब हम बात करते हैं सी के बाद आई आना चाहिए, आया है CITY, सिटी। इसे हम किटी नहीं पढ़ते, आप ये छोटे बच्चों को कारण बता सकते हैं। दिस इज सिनेमा नॉट किनेमा, ओके, बिकॉज सी के बाद क्या आ रहा है, आई लेटर आ रहा है। अब नेक्स्ट वर्ड देखिए, सी के बाद वाई है,
जब आए सी के बाद वाई तो सी का साउंड स होता है, इसलिए ये साइकिल है ना कि काइकल। अब आप सोच रहे होंगे सी के बाद एल है यहाँ पर, तो इसका साउंड सी का साउंड यहाँ पर क हुआ ना कि स हुआ। बात करते हैं थोड़ी देर बाद क के साउंड में। वर्ड के अंत में देखिए सी वाई लिखा है यहाँ पे, FLUNCY। सो दिस इज फ्लुएंसी नॉट फ्लुएंकी, बिकॉज सी के बाद जब वाई आए तो सी का साउंड स होता है, राइट जो एस का साउंड है वही साउंड होता है। द नेक्स्ट वर्ड इज VACANCY। दिस इज वैकेंसी, इट इज नॉट वैकंकी बिकॉज सी के बाद वाई है। DECENCY, दिस इज डिसेंसी, इट इज नॉट डिकंकी, डिसेंसी, राइट। बढ़ते हैं का साउंड की तरफ, लेकिन उससे पहले CE से सबसे छोटा वर्ड क्या बन सकता है? ICE, दैट इज आइस, इट इज नॉट आइक बिकॉज सी के बाद हमने ई का इस्तेमाल किया है, इसलिए आइस आइस है। और आइस बहुत ही आइसी है, इट मीन्स ठंडा है। आइस इज अ नाउन एंड आइसी इज एन एडजेक्टिव। सी के बाद वाई है, सबसे छोटा वर्ड है, सी के बाद जब वाई हो सबसे छोटा वर्ड आईसी है, ओके, ICY। बढ़ते हैं नेक्स्ट साउंड क की तरफ। अब सी लेटर से क साउंड कब आएगा? जब सी लेटर के बाद आपको वर्ड में ए यानी ए, ओ या यू लेटर लिखा हुआ मिले। पढ़ते हैं CAMERA, इट इज़ नॉट सैमरा, इट इज़ कैमरा। वाई? क्योंकि सी लेटर के बाद ए लेटर लिखा है, द फर्स्ट letter of English alphabet, that is A. Now the word is CASH, that is CASH. This is the correct pronunciation. So it is cash, not sash. Understood? क्योंकि C के बाद A लिखा है। The next is CO। हमने जानकर ऐसे दो बार रिपीटेशन के वर्ड्स लिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। सी के बाद ओ आया है, सेकंड वाला रूल देखिए। सी के बाद ओ, सी का साउंड क, दैट इज कोको, कोको, यस, कोकोनट, कोकोनट, दिस इज द राइट प्रोनाउंसिएशन ऑफ दिस वर्ड। सी के बाद फिर से यहाँ ओ आया, फिर से सी का साउंड क होगा, COAT, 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 this is the right pronunciation, right? अब गौर करें आप, सी के बाद आपने आई पढ़ा है इससे पहले रूल में, बाईं तरफ देख लें आप, सी के बाद आई यानी सी का साउंड स होगा, और सी के बाद यू। अब हम यहाँ ऊपर चलें, सी के बाद यू, दैट इज क। तो फर्स्ट सी का यहाँ साउंड स होगा, दैट इज होगा, और सेकंड सी का साउंड क होगा, इसलिए ये सर्कस है, सर्कस, ना कि कर्कस, ना कि सर्सस। अंडरस्टूड? सी के बाद आई, सी का साउंड स, सी के बाद यू, सी का साउंड क। नेक्स्ट वर्ड बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप सब बहुत इसमें ज़्यादा कंफ्यूज्ड होते हैं कि CUM BER को आखिर क्या पढ़ा जाए, और आप में से बहुत इंसान इसे इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन नहीं जानते, या तो इसे पढ़ देते हैं ककम्बर या तो क्यूक्यूम्बर, कुछ भी, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा इसका प्रोनाउंसिएशन। सबसे पहले डिसाइड करते हैं, सी के बाद यू लिखा है तो सी का प्रोनाउंसिएशन क होगा, ये तय हो गया, और सी के बाद फिर से यू लिखा है तो फिर से सी का साउंड क होगा, लेकिन इसे पढ़ेंगे क्या? इसे पढ़ेंगे क्यूकम्बर, क्यूकम्बर, ओके, दिस इज क्यूकम्बर। ध्यान रखिएगा, बच्चों को शुद्ध बताइए, सही बताइए। सो क्यूकम्बर, हमने क्यू में क कहा और कम्बर में भी क कहा, दैट्स व्हाई इट इज क्यूकम्बर, खीरा, राइट। CUBE, इट इज नॉट स्यूब, इट इज क्यूब। सो अगर ऊपर वाले वर्ड को आप सोचें, ऐसा होता स्यूस्यूम्बर, कितना अजीब लगता सुनने में ना,
खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। द वर्ड इज VACUUM। ये स्पेलिंग गलत नहीं लिखी है, आप ध्यान रखिएगा। ये जो हमने लिखा है वैक्यूम, इसकी स्पेलिंग अगर आप स्टूडेंट्स से पूछें या किसी भी इंसान से, तो वो निश्चित तौर पर एक बार धोखा खा जाते हैं और वो कहते हैं VACCUM। आप भी तो यही जान रहे थे ना अभी। नाइस नाइस, ये ध्यान रखिए, VACCUM नहीं होता वैक्यूम की स्पेलिंग, बल्कि VACUUM होता है। आज से ध्यान रखिएगा। लेकिन सी लेटर का साउंड का है, क्यों? सी के बाद यू यहाँ लिखा है, इसलिए दिस इज वैक्यूम। वैक्यूम, दिस इज द स्टाइल। इसलिए तो हम कैट को कैट कहते हैं, क्योंकि सी के बाद ए लिखा है। दिस इज कैट। कैट, कैट, नॉट सैट। ओके, और COT को इसलिए हम कॉट कहते हैं, ना कि सॉट, बिकॉज सी के बाद ओ लेटर लिखा है ना? इंटरेस्टिंग। नेक्स्ट, CIRCLE। अब इसे क्या पढ़ते हैं? सरसल, करकल? नहीं, मैं जानता हूं कि आप जानते हैं, लेकिन नियम देखिए। सी के बाद आई लिखा है तो सी का साउंड स होगा, और सी के बाद एल लिखा है। अब तो सी के बाद ना तो यहाँ ए है, दैट इज ए नहीं है, ओ भी नहीं है, यू भी नहीं है, तो फिर इसका साउंड क क्यों हुआ? यहाँ पर एक रूल छोटा सा ऐड कर लेंगे ध्यान में, यानी सी के बाद अगर ई, आई और वाई नहीं दिखता है तो सी का साउंड नॉर्मली, मोस्ट प्रोबेबली क होना चाहिए। तो हाँ, सी के बाद अगर ए, दैट इज ए, ओ और यू लेटर दिखे तो सी का साउंड तो क हुआ ही, और कोई अगर दूसरा कॉन्सोनेंट लेटर भी दिखे तो भी सी का साउंड क होता है। तो देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ एल लेटर है, ये एल लेटर ना तो ए है, ना तो ओ है, ना तो यू है, एक दूसरा कॉन्सोनेंट है, इसलिए सी का साउंड यहाँ क हुआ। ये जानकर हमने लिखा ताकि आपको नेक्स्ट रूल की तरफ हम ले जा सकें। रूल कुछ नहीं है, सिंपल है, बस कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे और बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में। आप बने रहे हमारे साथ। दिस इज सर्कल, सर्कल, ओके, सर्कल। नाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना खूब ख्याल रखिए। वेलकम टू इंग्लिश अक्षय। टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट साउंड ऑफ द लेटर जी, और इसका करेक्ट और ऑथेंटिक प्रोनाउंसिएशन है इस लेटर का जी, जी, जी। Yes, this is the right and authentic pronunciation of the letter G. इसके कम से कम दो साउंड तो आते ही हैं। फर्स्ट ग एंड सेकंड ज। इसी पर बात करेंगे कि कब लेटर जी से साउंड ग आता है और कब लेटर जी से साउंड ज आता है। बस आज एक पहलू पर बात करेंगे, फिर बाकी बाद में। एग्जाम्पल लेता हूँ। मैं एक वर्ड लिखता हूँ यहाँ पर, जैसे दिस इज अ वर्ड एंड सपोज दिस इज अ वर्ड, राइट? Suppose we have a word like that. Okay. एंड इस तरफ में मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे ओके, ओके, आप खुद सोच कर देखें कि आप इसे क्या पढ़ते हैं। ओके, इस वर्ड को जो फर्स्ट में हमने बाईं तरफ लिखा है, इसे आप जेंडर पढ़ते हैं। जेंडर, जेंडर। या तो ये स्टाइल है, या इसे थोड़ा और सोफिस्टिकेटेड बनाने के लिए आप करते हैं इसे जेंडर, जेंडर। यस, दिस इज द स्टाइल।
तो हमने देखा क्या, जी लेटर के बाद ई लेटर आ रहा है और इसलिए साउंड जी का ज आ रहा है यहाँ पर. दिस इज जेंटर, नॉट गैंटर. ओके, बट यहाँ भी देखिए, अब सेकेंड एग्जाम्पल ये हमने लिया इधर दूसरी तरफ. हियर आफ्टर जी देयर इज एन ए and its pronunciation is gap, gap, gap. yes. तो जी लेटर के बाद अगर ए लेटर आ रहा है तो जी का साउंड ग हो रहा है, राइट. यानी ये ग साउंड है और ये ज साउंड है. हमने जो यहाँ सिंबल लिखा है फोनेटिक्स के, ओके, जी जैसा जो सिंबल लिखा है ये ग है और डी और जेड जैसा जो सिंबल है ये ज साउंड के लिए आता है. आते हैं फर्स्ट की तरफ, यानी जी लेटर के बाद अगर ई लेटर आ रहा है तो इसे हम पढ़ते हैं एंजल, एंजल. दिस इज जिंजर, जिंजर. ओके, इट इज नॉट जिंगर. एंड इससे ऊपर वाला एग्जाम्पल इज नॉट एंगल. द स्पेलिंग ऑफ एंगल इज ANGLE. yes, GLE, angle. But here this is GAME, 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 game. Right? Now we have another word for the same rule, that is canter. Okay, it is not gender, gender. Think it. तो हमने एक बात यहाँ सीखी क्या, कि जी लेटर के बाद अगर ई लेटर आ रहा है तो जी का साउंड जा हो रहा है, राइट. ये हमने ऑब्जर्व किया. जी लेटर के बाद अगर ई लेटर आ रहा है तो जी का साउंड ज हो रहा है. अंडरस्टूड. दिस इज जेंटर, एंजल, जिंजर. और अगर जी लेटर के बाद ए लेटर आ रहा है, ओके, ए लेटर, तो जी का साउंड ग हो रहा है. एंड इट इज गैप, गेम, गेंडर. लेकिन अब एक एक्सेप्शन की बात कर लेते हैं. एक्सेप्शन मैं रीडिंग से लिखता हूँ कि एक्सेप्शन मीन्स खतरे की निशानी. सो दिस इज एन एक्सेप्शनल केस. मैं भी क्या लिख देता हूँ कभी कभी. सो एक्सेप्शनल जैसे वर्ड है हमारे पास. And what do you pronounce this? Here, after G, there is an E, the letter E, and it is get, not jet. यानी G लेटर के बाद अगर E लेटर आया है यहाँ तो ज़रूरी नहीं कि इसका साउंड जेट होना चाहिए. गेट इसे पढ़ते हैं. यानी ध्यान रखिए, अगर रूल्स हैं तो एक्सेप्शंस हैं और रूल्स तोड़ने के लिए बनाए जाते हैं. रूल्स आर मेड टू ब्रेक. थैंक यू सो मच. अपना खूब ख्याल रखिए. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. हेलो दोस्तों, स्वागत है इंग्लिश पर. आज हम एक अच्छी बात करते हैं. आपने देखा होगा कि सी का उच्चारण कभी स ये होता है, कभी क ये होता है. यानी एस लेटर का जो साउंड स है ये साउंड आता है, या तो फिर के लेटर का जो साउंड क है ये आता है. कभी क्यों आता है आखिर ऐसा, सीखते हैं. बहुत आसान है, ध्यान से समझिए. अगर सी लेटर के बाद ई, आई या वाई
दिख जाए आपको, तो सी लेटर का साउंड स होता है, यानी एस लेटर का जो साउंड होता है यही होता है, यानी कि स कहिए। ओके, मैं हिंदी में यहाँ लिख दे रहा हूँ, एस के नीचे ये स और के लेटर के लिए का। बात ये है, एग्जाम्पल्स लेते हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स पॉसिबल हैं। सी के बाद ई जैसे, तो ऐसा लिख सकते हैं आप, आई सी ई। पढ़कर देखें इसे, क्या पढ़ते हैं आप, आइस। ओके, कुछ और एग्जाम्पल्स जैसे एफ ए सी ई, फेस। क्यों ऐसा हो रहा है, सी का उच्चारण यहाँ पर स क्यों हो रहा है, क्योंकि नियम के मुताबिक सी के बाद ई आ रहा है, सी के बाद ई आ रहा है, राइट। दैट इज वाई सी इज प्रोनाउंस्ड एज स, दिस इज द रीजन। ओके, कुछ और एग्जाम्पल्स जैसे लेते हैं, सी के बाद आई आना चाहिए, जैसे एग्जाम्पल है, आप इसे क्या पढ़ते हैं, किटी पढ़ते हैं या सिटी पढ़ते हैं? सिटी पढ़ते हैं, यानी सी के बाद जब आई आ रहा हो तो हम सी का उच्चारण स करते हैं, यानी कि स करते हैं, ये उच्चारण है इसका। और कुछ एग्जाम्पल्स जैसे सी के बाद आप वाई लिखिए, आप इसे क्या पढ़ते हैं, सी वाई सी एल ई, दिस इज साइकिल, साइकिल, राइट। सी के बाद वाई आ रहा है, इसलिए हम इसे स पढ़ते हैं, यानी कि ये साउंड देते हैं। आपने वर्ड देखा होगा, सेंचुरी, इसे नहीं पढ़ते केंचुरी, सेंचुरी, सेंचुरी, राइट। सी के बाद ई आ रहा है, आपने यहाँ गौर किया कि सी के बाद लेटर एल आ रहा है और हमने इसे इस सी को क पढ़ा, साइकिल, साइकिल। तो हाँ, आसान बात है, यानी सी के बाद अगर ई आई वाई नहीं आए तो सी का उच्चारण बहुत हद तक संभव है कि क होगा। इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूँगा कि सी का उच्चारण स तो होता है, क भी होता है, और सी का उच्चारण तालव्य श दैट इज श, ये भी उच्चारण होता है। कब होता है, कैसे होता है, इसकी बात करेंगे। ओके, और सी का उच्चारण फिर च कब होने लगता है, यानी कि सी के कई उच्चारण हैं, जिसमें से आज मैंने सिर्फ दो पर बात की है कि सी लेटर का उच्चारण स या क कब होगा। ऐसे उच्चारण इनके कितने हैं, आप देखें यहाँ पर ध्यान से। सी का उच्चारण है स, ये तो है ही, फिर दूसरा है क, ये भी है, फिर तालव्य श का जो उच्चारण है, तालव्य श का जो उच्चारण है श, ये भी है, और सी का उच्चारण इस वर्ण का जो उच्चारण है च, ये भी है, राइट। जैसे आप कुछ एग्जाम्पल्स लिख लें, दिस इज चेयर, ओके, चेयर। एग्जाम्पल है CHEF, शेफ, शेफ। क के लिए तो आपने अभी देखा है, जैसे यहाँ भी लिख सकते हो आप, कूल, सूल नहीं पढ़ते, और इसके लिए तो ढेरों एग्जाम्पल आपने देखे अभी, दिस इज सिटी, राइट। तो हम इस पर विस्तार से बात करेंगे। अभी हम दो टेक्निक्स को, दो रूल्स को पहले सीखें और इसे समझने की कोशिश करें। सेंचुरी, एग्जाम्पल जैसे साइकिल लिया, we have more examples like the word is civil, it is not civil, like CELL, it is cell, cell, not kel, right। क्यों, क्योंकि सी के बाद ई आ रहा है, या ऊपर के नियम आप देख सकते हैं। ओके, सो दिस इज द वेरी फर्स्ट रूल, अंडरस्टूड। आप ऐसे ढेरों एग्जाम्पल्स खुद से क्रिएट कीजिए और अपनी आवाज़ में डिसेंसी लाइए, बोलने के उच्चारण में डिसेंसी लाइए।
सो द वर्ड इज डिसेंट। सपोज आपने इस वर्ड को कभी देखा ही नहीं है और आपको पढ़ना पड़ जाए तो आप क्या पढ़ेंगे? बस अगर आपको नियम आता है, रूल पता है, हिस्ट्री पता है, प्रोनाउंसिएशन की हिस्ट्री पता है, तो आप फिर पढ़ सकते हैं। सो दिस इज द हिस्ट्री ऑफ प्रोनाउंसिएशन ऑफ द लेटर सी, कि इफ द लेटर सी इज फॉलोड बाय ए, आई and y, then the sound of the letter C is S. Yes, this is the sound. So here it is decent, right? Now we have a word like recent. We can create many examples like that. अब आपको यहाँ क्रिएट करने हैं कुछ एग्जाम्पल्स, आप इसे खुद क्रिएट करेंगे। आइए रूल नंबर सेकंड देखते हैं। क के लिए एकदम सिंपल सी बात करूँगा कि सी लेटर के बाद अगर आपको ए, ओ या कम से कम यू लेटर मिले, हालांकि इससे ज़्यादा भी मिलते हैं, करूँगा बात, लेकिन पहले आप इतना ध्यान रखें, ए, ओ, यू अगर मिले तो सी लेटर का उच्चारण क होगा। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे सी ए टी, दिस इज नॉट सैट, दिस इज कैट, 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 लाइक दैट। अगर आपको विशेष प्रोनाउंसिएशन सीखना हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और आते रहें। मैं बेहतरीन वीडियोस बनाता रहूँगा और अगर आपको किसी वीडियोस की ज़रूरत है किसी ख़ास टॉपिक पर तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, कमेंट बॉक्स आपका है। नाइस। सो वी हैव अ वर्ड कैट, कैट। अनदर एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे CALL and this is call, call, call. It is not sol, understood? Because C के बाद just A लेटर आ रहा है, इसलिए हम इसे call पढ़ेंगे, right? The next word is COOL, COOL, okay? COOL. This is the style, L, L. Actually ये है, मैं तो कभी कभी आपके मुताबिक बोलता हूँ चूँकि आप समझ सकें, but the actual pronunciation of these letters is COOL, L. That's why this is cool, because C के बाद हम just यहाँ पर O लेटर ला रहे हैं, सेकेंड वाला, इसलिए cool पढ़ा जाएगा। एग्जाम्पल और लेते हैं U से, जैसे CUT, this is cut, no, this is cut, yes। मैं अगले वीडियो में कभी बात करूँगा कि CUT को कट क्यों पढ़ते, कुट क्यों नहीं, BUT को बट क्यों पढ़ते, बुट क्यों नहीं, और PUT को पुट क्यों पढ़ते हैं, पट क्यों नहीं, बट के जैसा। सो BUT बट PUT पुट क्यों, नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए। सो दिस इज कट, राइट? सी के बाद यू है, सी का उच्चारण क होगा। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं और यहाँ पर अब हम कह सकते हैं CYCLE, CYCLE, दिस इज साइकिल। पहला वाला तो स हुआ, लेकिन दूसरा वाला ये क हुआ। ऐसा क्यों हुआ? अब एक बात आप याद रखें कि सी के बाद या तो ए आए, या तो ओ, या तो यू आए, या फिर कोई दूसरा दूसरा कॉन्सोनेंट लेटर आ जाए, कोई एक दूसरा कॉन्सोनेंट लेटर, ओके। उस कॉन्सोनेंट लेटर के आने के कारण भी सी लेटर का साउंड क हो जाता है, ओके। और भी बातें इस पर करेंगे, इसलिए सी के बाद देखें आप यहाँ पर एल ये लेटर आया है, जो कि ना तो ए है, ना तो ओ है, ना तो यू है। तो सीधी सी बात, सी के बाद अगर ई, आई और वाई अगर नहीं दिख रहा है आपको, यानी कि ये वाली बात, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सी के बाद बाकी जो भी कॉन्सोनेंट लेटर होगा या वाउल लेटर होगा, उससे सी का उच्चारण सीधा सीधा क होना चाहिए। ध्यान रखें, ज़रूरी नहीं है, प्रैक्टिस से आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगा, लेकिन मैं आपको उलझा बिल्कुल नहीं रहा हूँ, एकदम ये सुलझी हुई बात है। आगे बात करेंगे तो और भी चीज़ें समझ में आएंगी आपको, नॉट एन इशू। अब जैसे बहुत सारे एग्जांपल्स संभव हैं, अब आप भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल
हम लेने की अगर कोशिश करें तो CRISP, क्रिस्पी जैसे कोई चीज़ होती है, तो सी के बाद लेटर आर आ रहा है, यानी हमने कहा कि सी के बाद यदि ए, ओ, यू या कोई दूसरा कॉन्सोनेंट लेटर आए तो सी का उच्चारण क होता है। तो देखिए सी के बाद आर एक दूसरा कॉन्सोनेंट लेटर है, राइट। सी के बाद यहाँ पर ना तो ई है, ना तो आई है, ना तो वाई है। इसकी मीनिंग सी का उच्चारण क होगा। दैट इज वाई क्रिस्प इज क्रिस्पी। ओके, राइट। ऐसे बहुत एग्जाम्पल्स हैं, जैसे सी के बाद एल तो हमने एग्जाम्पल में लिया ही, दिस इज क्लाइंबर, क्लाइंबर एग्जाम्पल। और राइट लाइक क्रीप, एंड इसी से वर्ड बनता है क्रीपर। ओके, एग्जाम्पल है जैसे हमारे पास, कितना अच्छा एग्जाम्पल है, गौर कीजिए। व्हाट इज दिस? दिस इज सर्कस, दिस इज सर्कस। क्यों इसे सर्कस पढ़ते हैं, कर्कस क्यों नहीं पढ़ते, या सरसस क्यों नहीं पढ़ते? रीजन सामने है। सी के बाद आई है तो पहले वाले सी का उच्चारण यहाँ पर स होगा, और इस दूसरे वाले सी के बाद लेटर यू है, सेकेंड वाले रूल को फॉलो करेगा, यानी यहाँ पर दूसरे वाले लेटर सी का उच्चारण क होगा। दैट इज वाई it is circus, it is not circus, or it is not circus, right? So this is how we have observed these rules in connection with the letter C. Join the video, join the channel, आपके लिए ही है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच। हाय, वेलकम टू इंग्लिश अक्षय। As you know, I guarantee excellence. Yes, English guarantees excellence. बस थोड़ी देर के लिए यहाँ ठहरें और देखें कि आपने क्या सीखा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्रोनाउंसिएशन रूल से रिलेटेड ये वीडियो है। Why ANGEL has the j sound and ANGLE the g sound? क्यों एंजल को एंजल पढ़ते हैं और एंगल को एंगल? जानते हैं। ये रूल है जी के साउंड से रिलेटेड। अब ध्यान देंगे आप, हमने पिछले वीडियो में बताया है कि जी लेटर का साउंड कब ज होता है और कब ग होता है। इस बात को आप ध्यान से समझिए। जब जी लेटर के बाद ई आ जाए, या आई आ जाए, या वाई आ जाए, तो जी का साउंड ज होता है, राइट। जी का साउंड ज होता है। ये मैंने ज साउंड को लिखा यहां पर, राइट। और जब जी लेटर के बाद ए आ जाए, ओ आ जाए, या यू आ जाए, तो जी लेटर का साउंड ग होता है। ये हमने ग लिखा। ध्यान रहे, स्लैश के अंदर लिखी हुई बात साउंड है, लेटर नहीं है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे GINGER, क्या पढ़ते हैं आप इसे? यस, जिंजर पढ़ते हैं इसे, राइट। ध्यान दीजिएगा, समझ में बातें आएंगी आपको। जी के बाद देखिए आई है, तो जी लेटर का साउंड ज है, इसलिए ये हुआ जी। एन लगाकर जिन, और जी के बाद फिर से ई है, तो जिंजर, राइट। कोई दूसरा वर्ड लिखते हैं। Now we have a word GYPSY. This is gypsy, not gypsy. ऐसा क्यों?
क्योंकि जी के बाद आप देखिए वाई आया हुआ है, तो जी का साउंड ज होगा, ना कि यहाँ पर ग होगा। दैट्स वाई इट इज़ जिप्सी। ओके, कुछ आप एक्सेप्शंस देखिए, बड़े मज़े के वर्ड्स हैं ये, जैसे GIRL, राइट, GIFT, GET। अब देखिए कि जी के बाद आई आया है, लेकिन इसे आप जर्ल नहीं पढ़ते, गर्ल पढ़ते हैं। गर्ल, यस, जी के बाद आई आया फिर भी जी का साउंड ज नहीं हुआ, ग हुआ। एक्सेप्शंस हैं, अगर रूल्स हैं तो एक्सेप्शंस भी हैं। जी के बाद आई, ये जिफ्ट नहीं है, गिफ्ट है। जी के बाद ई, ये जेट नहीं है, गेट है। ओके, अब आप डिसाइड करें कि आपके पास वर्ड ANGEL है, तो जी के बाद लेटर ई आया है, तो जी का साउंड जा होना चाहिए, यस, इसीलिए हम एंजल को एंजल पढ़ते हैं, दिस इज़ द रीज़न। और स्पेलिंग भी ध्यान रखेंगे, ANGEL है, एंजल। और यहीं पर आप एक वर्ड देख सकते हैं ध्यान से, दैट इज़ GEL, इट इज़ जेल नॉट गेल, राइट। बढ़ते हैं जी के दूसरे साउंड ग की तरफ, ध्यान से समझिएगा। हम वर्ड्स ले लेते हैं, जैसे GAP, तो जी के बाद देखिए ए लेटर आया है, तो जी का साउंड ज नहीं होगा, यहाँ पर ग होगा। नाउ इट इज़ गैप, ये जैप नहीं है। ओके, जी के बाद ओ साउंड लेते हैं, सिंपल सा वर्ड है, GOT, दिस इज गॉट, या फिर GOAT, दिस इज गोट, यस, यहाँ पर ये ज नहीं है बल्कि ग है, गोट। ओके, अब हम दूसरे वर्ड्स की तरफ बढ़ते हैं, जैसे एग्जाम्पल है GUTS, गट्स, ये जट्स नहीं है, राइट, गट्स, GUN, दैट इज गन। ओके, इट इज़ नॉट जन। तो जी के बाद अगर आपने ए यस, ओ एंड यू देखा, तो आपने जी का साउंड ग कहा, लेकिन हम वर्ड अब लिखते हैं ANGLE, और इसे हम एंगल पढ़ते हैं, यस, एंगल। क्यों पढ़ते हैं? जी के बाद तो ना तो ए है, ना तो ओ है, ना तो यू है, तब अब AOU कुछ भी नहीं, फिर क्यों ये ग हुआ? तो आप ऐड कीजिए एक चीज़, यहाँ ध्यान रखेंगे कि जी लेटर के बाद अगर AOU लेटर आए तो ग तो होगा ही, या इसके अलावा कोई दूसरा कॉन्सोनेंट आ जाए। ओके, एनी अनदर कॉन्सोनेंट अगर आता है तो जी लेटर का साउंड ग होगा। यहाँ देखें, एल एक अनदर कॉन्सोनेंट लेटर है AOU को छोड़कर, इसलिए ग यहाँ होगा। जी लेटर का साउंड यस ग होगा। नाउ दिस इज एंगल एंड नोटिस द स्पेलिंग ANGLE, yes. So that is all about this session. Thank you so much. Be with us. It's your home. You learn here better. Subscribe to Englisher. Share it with students.